अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आज क्या। Subscribe, like and share the channel. Today we talk about dry cough, खुश्क खांसी। एक आटे का पेड़ा लें, उसमें ज़्यादा सारा देसी घी लगा के पेड़ा बना लें। इसको बेल के इसकी रोटी बना लें। गरम गरम रोटी के ऊपर 5 से 6 टेबलस्पून आपने देसी घी के डालने हैं। और तकरीबन 4 टेबलस्पून आपने इसके ऊपर शक्कर डालनी है। अगर आपके पास शक्कर अवेलेबल नहीं तो आप चीनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आपने इसको दूध पत्ती के साथ लेना है। दूध पत्ती बनाते हुए आप उसमें 1 टुकड़ा दालचीनी का शामिल कर लें। याद रहे कि आपने इसमें जो बाइट लेनी है अच्छी तरह डिप करके खानी है और दूध पत्ती के साथ लेनी है। इसके बाद थोड़ी देर तक आपने पानी नहीं पीना और इस प्रोसेस को आप तकरीबन 2 से 3 दिन तक रिपीट करें, दिन में 2 बार। इंशाल्लाह आपकी खुश्क खांसी ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा ये करशी का लौंग के सब्स्तान आता है, इसका इस्तेमाल करें दिन में 2 बार। गुड फूड एंड ग्रेट वाइब्स। अल्लाह हाफ़िज़।